फ्रेंड्स मु आ गोटे ब्लॉग आपण मान स्वागत जनाऊँ। आज आम बुली जा ओडगा निकटस्थ बर कन्या वाटरफॉल जी रोमांचक जी मनलोभा पहाड़ घेरा जंगल भितर एक सुंदर झरणा ये देखा बहुत लोग आसते बहुत मनलोभा प्लेस ये भोजी भात करने एवं पार्टी पिकनिक बहुत भल सुविधा अच्छी। ठंडा बे देखो आम भाई पूरा एत खुशी हो गले पूरा ये गाधेवा सहित नागिन नागिन डांस मत कला कंट्रोल कर पारे से निजक पूरा नागिन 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 किसी बाट चलिया आम शेष पहुँची जाइलु पूरा बड़ वाटरफॉल ये पाखापाखि बहुत उच्चारू पड़े जमीक 10 मीटर पाखापाखि उच्चारू पानी पड़े और बहुत जोर में पानी पड़े ता सहित पूरा पूरा फग रोटे एरिया पूरा फग टाइप रोटे सृष्टि हुए देखो कि देखा पूरा धुआं धुआं मस्त मजा लगे गाधेवा सहित एंजॉय बहुत।